والنعم المولى والنعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين نبينا سيدنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدم الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فقد قال الله تعالى في كتاب الحكيم والقران المجيد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات به محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. عزیزان محترم، ماہ رمضان بہت ساری ایسی چیزوں کو، پاورز کو ہمارے اندر انہینس کرتا ہے کہ جس کا میں نے کل بھی ذکر کیا کہ جو عام دنوں میں ہمارے لیے مشکل ہوتی ہے ان کو ہم کریٹ کریں. روزے کی پہلی شرط قربتاً اللہ ہے، یعنی آپ روزہ اللہ کی خاطر رکھ رہے ہیں، آپ دکھانے کے لیے روزہ نہیں رکھتے، نہ آپ دکھانا چاہتے ہیں کسی کو. بچوں کو بھی جب ہم یہ تربیت دے رہے ہوتے ہیں کہ ماہ رمضان کے بیٹا روزوں کی کوشش کریں، تو اللہ کی خوشنودی کے لیے ہے، نہ کہ ہم ایک دوسرے کو دکھائیں. اب ظاہر ہے بچے، ان کے ذہنوں میں کمپٹیشن بھی ہوتا ہے کہ وہ رکھ رہا ہے تو میں بھی رکھوں گا، یہ ہوتا ہے، نیچرل ہے. لیکن ظاہر ہے ابھی وہ بچہ ہے، ابھی شاید اس چیز کو اس طرح درک نہیں کر پاتا، لیکن جتنا وہ گرو کرتا جاتا ہے اس کے لیے یہ واضح ہوتا جاتا ہے. یہی چیز ہمارے لیے بھی ایک بہت بڑا درس ہوتی ہے کہ جب ہم خدا کی خاطر صبح سے لے کے رات تک بھوکے پیاسے رہ سکتے ہیں، تو ہم خدا کی خاطر بہت کچھ کر سکتے ہیں. یہ ایک ایسا پنہان میسج ہے ہمارے اپنے لیے کہ جس میں ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید ہمارے لیے باقی کام کرنا زندگی میں بڑے سخت ہیں، جبکہ سخت نہیں ہے، سخت ہم نے بنائے ہوئے ہیں. جب ہم کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا، نہ کوئی دنیا کا کیمرہ دیکھ رہا ہے، نہ کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ شدید پیاس میں ہیں، شدید آپ کو بھوک لگ رہی ہے، کسی کو نہیں پتا، مگر آپ نہیں کھاتے. آپ کو اگر کوئی بول بھی دے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، آپ کھا لو، مگر آپ اس کے باوجود نہیں کھاتے، کیونکہ خدا تو دیکھ رہا ہے. کہ روزہ میں نے خدا کے لیے رکھا ہے، لوگوں کے لیے تو نہیں رکھا کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے. ہمارے یہاں ہے بعض پاکستان میں تو جو روزے، خیر ہمیں کسی بھی الزام تو نہیں لگانا چاہیے ویسے، لیکن بہرحال ٹرینڈ جو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ جو بہت سارے لوگ روزے نہیں رکھتے ہیں، افطار سب سے زیادہ وہی لوگ کرتے ہیں، اور افطار پارٹیاں بھی انہیں کی طرف سے زیادہ ہوتی ہیں، اور بڑے بڑے ریسٹورینٹ میں لائن جو لگی ہوئی ہوتی ہے وہ اکثر ایسی پبلک ہو رہی ہوتی ہے کہ بہرحال وہ کارپوریٹ سے تعلق ہے، کمپنیز کو ہم دیکھتے رہتے تھے، دوست احباب، روزے افطار پر پوری کمپنی پہنچی ہوئی ہوتی ہے، کیونکہ بہرحال اس ٹائم پر بالکل بڑا آرام سے کھجور بھی ٹائم پہ کھانا ہے، کھولنا ہے، تو اب وہ بھی شاید کوئی پڑھ لے گا، ویسے کہ محسوس نہ ہو. کبھار کسی کا اپنے شاید بیماری بھی ہو سکتی ہے، کسی کو مشکل بھی ہو سکتی ہے، ہمیں حسن زن رکھنا چاہیے. ہر وقت سوئے زن نہیں رکھیں ہم معاشرے کے لیے، حسن زن رکھیں کہ شاید مجبوری ہوگی کوئی نہ کوئی. لیکن ہم دکھاتے بھرپور طریقے سے ہیں افطار کے ٹائم پر کے، اس کے بعد پھر جب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو بات بھی اڑی کرتے ہیں، آج کا روزہ تو بڑا تیز روزہ تھا. خیر یہاں تو پھر ویسے اتنا محسوس ہوتا نہیں ہوتا. آج کل جو کراچی کے حالات ہیں، شدید روزہ واقع جہاد ہے. روزہ جو بعض اوقات ان جگہوں پر جو خاص طور پہ آدمی باہر کام کر رہا ہوتا ہے، اس کے لیے تو یقیناً ایک جہاد ہی ہے. اور یہی جہاد جو اسے کوشش سے بھی کہا گیا ہے، جہاد کے معنی ذہن میں آتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں مسلمان پتہ نہیں مار داڑ پر اتر آئیں گے، جبکہ جہاد کوشش اور اسٹرگل کے بھی ہیں.
कि जो इंसान जिस कोशिश करता है और जहाद अकबर यानी अपने नफ्स पर काबू पाना, नफ्स पर काबू पाना, किन चीजों पर काबू पाना, रोजा उसकी तलकीन दे रहा है बेसिकली। रोजा यही चाह रहा है कि देखो जब तुम कुर्बतन लिल्लाह, ये काम सिर्फ और सिर्फ खालिस खुदा के लिए, यानी इसमें मिलावट नहीं होनी चाहिए। रोजा मैं अल्लाह के लिए रखूं मगर मैं काम जिंदगी में दिन में ऐसे कर रहा हूं जो अल्लाह के लिए ना हो तो उस रोजे को डिस्टर्ब करेंगे। सुबह से शाम भूखा हूं मगर बाकी मैं काम दरमियान में अपने नफ्स के लिए, अपनी ख्वाहिशात के लिए और शायद यूं कहूं कि दिखाने के लिए, रियाकारी के लिए कर रहा हूंगा, या फिर मैं लिल्लाह समझ नहीं पा रहा कि अल्लाह को चाहिए क्या मेरे से। रोजा इस प्रैक्टिस के लिए, रोजा से ना आप सुबह सहरी करें, आप सो जाएं, उठें, फिर आप ऑफिस चले जाएं, फिर आप आएं, फिर आप बोले बस मैं दिन गुजर गया और फिर मैं दोपहर को, जैसे मिडल ईस्ट में दोपहर को भी ऑफ होता है तो मतलब फिर सो गया, फिर उठा मैं और फिर अफ्तारी के टाइम पर आ गया। मतलब ये सिर्फ ठीक है, ये तो रूटीन जाहिर है हमारा, बट ये सिर्फ इस प्रैक्टिस के लिए रमजान थोड़ी आया है, हमें अंदर से रिवोक करने आया है, पाक करने आया है, हमें पूरे साल की जो हमारी मूवमेंट है उसको सही करने के लिए आया है कि हम अपने चेहरों को घुमाएं, हम जा कहाँ रहे हैं, हम जिंदगी में सोच क्या रहे हैं, बोल क्या रहे हैं, हम कहाँ बढ़ रहे हैं, दुनिया कहाँ जा रही है और हम कहाँ जा रहे हैं। ये इंडिविजुअल के लिए भी एक बहुत बड़ा अलार्म है कि इस टाइम दुनिया कहाँ जा रही है। दुनिया के होने वाले वाकयात आज आपके सुबह शाम आपके सामने है, सुबह उठते बदला एक मुल्क की सिचुएशन कुछ और हुई है। ऐसे हालात में अहले बैत के मकतब का मानने वाला, दरसे करबला का सुनने वाला अगर बिल्कुल आंखें बंद करके जिंदगी गुजार रहा है तो ये पर उसके ऊपर हम दुआ कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। यानी दुनिया किस तरफ मूव कर रही है, दुनिया कहाँ जा रही है और मैं कहाँ जा रहा हूँ। ये रोजा पावर बैंक है बेसिकली, वो जो पूरा साल में हमारी बैटरी ने डिफ्यूज हो चुकी है, ये पावर बैंक है एक महीने का कि हमारी चार्ज करने आया कि चार्ज हो तकवा, परहेजगारी, खुदा के करीब, कुरान की तिलावत, दुआओं का, ताकि तुम कहाँ थे हम तुम्हें कहाँ लाना चाह रहे हैं और अगर मैं यहाँ रहते हुए वहीं चला जाऊँ तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज इखलास है, खुलूस है, सिर्फ अल्लाह की खातिर, ना दिखाने की खातिर, ना दुनिया की खातिर, ना किसी और की खातिर। इंसान अगर अल्लाह की खातिर करता है तो मुश्किलात भी आती हैं। जब आप अल्लाह की खातिर कोई काम कर रहे हैं, मगर तारीख गवाह है, अंबिया से लेकर औलिया, औसिया, आइम्मा, जब भी कोई काम खुदा की खातिर किया गया है मुश्किलात आई हैं। मुश्किलात आएंगी भी सही और आती भी रहती हैं, लेकिन क्या मुश्किलात की खातिर इंसान जो है वो अल्लाह का इखलास छोड़ दे, खुलूस छोड़ दे, हक छोड़ दे? नहीं। अज़ीज़ान मोहतरम, जिस मकतब के मानने वाले हैं हज़रत अम्मार जो खुदा मुताल ने इस मकाम पर असहाबे रसूल को पहुँचाया कि वाकयन हक के लिए तारीख के अंदर एक निशानी है, वो जो हदीस हम मौला कायनात के लिए कहते हैं वो हज़रत अम्मार के लिए भी है कि अलीयुन माल हक व हक्कुन माल अली, वो हज़रत अम्मार के लिए भी है कि अम्मार जो है वो हक के साथ है और हक अम्मार के साथ है। लेकिन क्यों है वो हदीस? क्योंकि हज़रत अम्मार ने रसूल खुदा से पूछा, बाबसीरत शख्स थे, कि आपके जाने के बाद मैं फितना देख रहा हूँ तो मैं कहाँ जाऊँगा, यानी मैं किस तरफ रुजू करूँगा। तो ऐसे में हज़रत अली जिब्न अबी तालिब चलते हुए आ रहे थे तो रसूल खुदा ने कहा कि पूरी दुनिया के लोग एक वादी में हों और अली एक वादी में तन्हा हो। अम्मार को कहा कि हक अली की तरफ है, इसलिए वो हदीस अम्मार के लिए कि जहां अम्मार जाएगा, अम्मार कहां जाएगा, अम्मार वहीं जाएगा जहां अली जाएगा। और इसीलिए कि ये हदीस का सिर्फ एक हिस्सा हजरत अम्मार के लिए है कि हजरत अम्मार जहां, लेकिन मौलाए कायनात के लिए हदीस की एक्सटेंशन भी है। ये नहीं कहा कि हक जहां जाएगा अली वहां जाएगा, नहीं, जहां अली जाएगा वहां हक जाएगा। अब जो इस मकतब का मानने वाला हो कि जहां मौलाए कायनात तन्हा रह जाए हक के बदले, और बहुत शायर ने भी क्या खूबसूरत मिसरा कहा कि हक के बदले सूली चढ़ा दिया, लोगों ने मेरा मर्तबा कितना बढ़ा दिया। तो हक के बदले में तो यही होगा, हक ही तो था कि जिसने मौलाए कायनात को अकेला कर दिया। जुर्दाद मसीह जो क्रिश्चियन है, क्रिश्चियन होते हुए उसने मौलाए कायनात पर किताब लिखी है, अदालत सौते इंसानियत, यानी इंसानियत की अदालत की आवाज अली है। वो कहता है, कहता मैंने हिस्ट्री पढ़ी, सब तारीफें, सब शख्सियात पढ़ी, मगर ये एक अजीब शख्स मैंने देखा कि जिसके अंदर
کہتا ہے شخصیت کے اندر دو مختلف چیزیں جمع نہیں ہو سکتی ہیں. یہ آدمی محراب پر نمازیں پڑھنے والا ہے تو میدان جنگ میں کامیاب نہیں ہے, یعنی پھر وہ نمازیں پڑھے گا. لیکن اگر کوئی محراب جنگ میں کامیاب ہے تو پھر وہ محراب میں ویسا نہیں ہے. مختلف اس نے چیزوں کو کمپیئر کیا, کہتا ہے مگر اس شخصیت اور اس ہستی کے اندر میں نے ساری چیزوں کو جمع پایا ہے. اور کہتے ہیں کہ تاریخ میں دنیا میں جب لوگ دنیا سے ظاہراً چلے جاتے ہیں تو دشمنی میں کمی آ جاتی ہے. کہتا ہے یہ مظلومیت اس ذات کی وہ ہے کہ جس کے جانے کے بعد بھی دشمنوں میں اضافہ ہوا ہے, اور جس کے دوستوں نے خوف سے فضائل کو چھپایا کہ جان کا خوف تھا, اور جس کے دشمنوں نے تعصب سے خوف فضائل کو چھپایا, مگر پھر بھی کہتا ہے کہ اسی ہستی کے اتنے فضائل ہیں کہ جس کو ہم قلم بند نہیں کر سکتے. اب اس ہستی کو ماننے والا اور اس ذات کو دیکھنے والے کہ جہاں مولا کائنات نے اپنی زندگی میں صرف للہ کام کیا, اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعا سیرت آئمہ پر, تو عزیزان محترم کچھ زندگیوں میں سے حاصل کر کر اپنی زندگی میں ڈالیں ان چیزوں کو, کچھ نچھاور کریں اپنی زندگیوں میں, تبھی تو آئے گا. حق دیکھیں مولا کا, کہ بیان کرتے ہیں کہ مولا کا اپنا سگا بھائی جب ظاہری خلافت امام کے پاس ہے, سگا بھائی آیا اور کہا کہ جو میرے حالات ہیں, میری مشکلات ہیں, کھانے کو چیزیں نہیں ہیں, خود مولا گریا کرنے لگ گئے. لیکن مولا نے کہا, جب اس نے کہا کہ مجھے بیت المال سے کچھ دے دیجئے, تو مولا نے گریا کیا اس کی حالت پر, مگر کہا کہ مگر تم چاہتے ہو کہ میں جہنم کی آگ تمہیں دے دوں. یعنی اس مقام پر کہ جو حق ہے میں وہی دے سکتا ہوں, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم لوگ تو آج کل ہمارے یہاں تو کیا ہے, میرا جاننے والا ہے اس کو یہ دے دو, وہ میرا جاننے والا ہے اس کو. آج کل تو ہمارے یہاں تو یہی ہوتا ہے جان پہچان, اور چاہے وہ ہماری دنیاوی نظام بھی دنیا کا ایسی حکومتوں میں بھی وہی آئے گا, چچا کا بیٹا, ماموں کا بیٹا, خالہ کا بیٹا, تبھی تو حکومتیں ڈوب رہی ہیں دنیا کی. اور ہمارے اپنے کاموں میں بھی یہی ہے, ابھی مجھے اگر کوئی کام ڈیزگنیشن مل گیا تو میں سوچوں گا میرا یہ آ جائے وہ, جبکہ وہ لائق نہیں ہے, شاید قابل نہیں ہے. یعنی ہم میرٹس پر چیزوں کو بہیو نہیں کر رہے, یہی وجہ ہے کہ ہماری آرگنائزیشنز بھی دنیا میں کامیابی کی طرف نہیں ہیں, ہمارے اپنے ادارے بھی ضعیف اس لیے ہیں کہ میں وہ آپ میں وہ سب ادھر. ابھی ایک جگہ لندن میں مسئلہ ہوا, وہ صدر صاحب ہیں, سیکرٹری صاحب ان کے بہنوئی ہیں, فلانا ان کا بھائی, یعنی پورا وہ جو سسٹم ہے وہ اپنے رشتے دار ہے. اب جو دل چاہے مرضی کریں آپ, پبلک کچھ بھی کرتی رہے, لیکن بہرحال اب آج کل سوشل میڈیا اتنا پاورفل ہو گیا ہے کہ وہ لوگ کڑوں سے باہر نکل آئے اور لوگوں نے اس سینٹر کو بند نہیں ہونے دیا. اور اب دنیا میں جہاں سوشل میڈیا کی برائیاں بھی ہیں وہاں پہ بہت ساری چیزیں اچھائیاں بھی ہیں. تو بات یہ ہے کہ حق اور جس امام کو مانتے ہیں وہاں خلوص اور اخلاص ہے. شب معراج بھی پروردگار نے, جو مولا نے اپنے جان کو دے کر رسول خدا کی جان کو بچایا ہے, وہ کیا ہے کہ اپنی مرضیوں کو اللہ کی مرضیوں کے ساتھ سودا کر دیا. خدا قرآن میں کہہ رہا ہے کہ وہ جو اپنے نفسوں کا سودا کرتے ہیں اور اللہ کی مرضیوں کو خرید لیتے ہیں. اب اس امام کو مانتے ہوئے انسان اپنی زندگی کے اندر دیکھے کہ میری زندگی میں للہ کام کتنا ہے, کتنا کام اللہ کی خاطر ہے, کتنا کام میں لوگوں کی خاطر کرتا ہوں, کتنا کام میں اپنے اطراف والوں کو خوش کرنے کے لیے کرتا ہوں, کتنا میں اس پریشر کے اندر ہوں. اور خاص طور پہ مولوی حضرات زیادہ ٹینشن میں بیچارے رہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسی چیز پڑھ دی جو انتظامیہ کو اچھی لگی تو اگلی دفعہ بلائیں گے نہیں. یہ بھی جو ہوتا ہے نا, انتظامیہ بھی خوش رہے, فلانے بلانے والا اسپانسر بھی خوش رہے کیونکہ ایسی بات نہ کریں, تو یہ ایک اور ٹینشن ہوتی ہے. لیکن اب حق ہے, اب میسم کی طرح دار پہ لٹکایا جاؤں گا تو اب حضرت میسم کا ماننے والا ہے تو دار پہ تو لٹکایا جائے گا. تو خیر ہے, مسئلہ نہیں, اب کیا کریں, اب تو کہنا ہی ہے. ہم تو ویسے ہی استعفیٰ جیب میں لے کے چل رہے ہیں, اوکے بھائی اگلی دفعہ نہیں آئیں گے, یہ پہلے سے رکھ لیجیے آپ. کیوں؟ کیونکہ 5 سال کے لیے ڈائری میں ویسی جگہ نہیں ہے. آپ 5 سال بعد سوچیں گے تب انشاءاللہ دیکھیں گے جگہ ہوگی. تو کیونکہ حق ایسی ہے عزیزان محترم, یا آپ لوگوں کو راضی کر لیں یا آپ اللہ کو راضی کر لیں, چوائس از یورز. آپ لوگوں کو راضی کرتے رہیں, آپ کو شاید دنیا مل رہا ہے, شہرت مل رہا ہے, دولت مل رہا ہے, لیکن یہ ایک لمحہ ہے کہ یہ سب ختم ہو جائے گا, اور پھر جو وہاں شروع ہوگا وہ ہم فیا خالدون ہے. قرآن کہہ رہا ہے وہ ہمیشہ وہاں رہو گے. اب وہاں کہاں رہو گے؟
ये हमारी अपनी चॉइस है। ये जो हम कहते हैं कि मरने के बाद कुछ होगा, नहीं है, ये फौरन जा रहा है, ये पैरेलल है। आलम बरज़ख बिल्कुल जो यहां किया वहां शिफ्ट हो गया, यहां किया वहां शिफ्ट हो रहा है, यानी आप डेबिट कर रहे हैं पैसे, उधर क्रेडिट आ रहा है, और ये वो क्रेडिट कार्ड है जो वहीं काम आएगा। ये वीजा मास्टर कार्ड नहीं है, ये अमाल का कार्ड है, ये जो अमल भेज रहे हैं उसकी मशीन ही स्वैप की वही है, यहाँ मशीन ही नहीं है उसकी। इसलिए बात अगर आप नेकी करते हैं तो कहते हैं यार हमने तो बड़ी नेकी की, कुछ मिला नहीं, ना मसला नहीं है। रिवॉर्ड आप दुनिया से तलब ना करें, अल्लाह से करें। और वो अशफाक अहमद कहते थे कि नेकी कर दरिया में डाल, नेकी कर, बोले इंसान नेकी कर दो दरिया में डाल दो, कुछ रिवॉर्ड नहीं है। तो बड़ी अच्छी बात की उन्होंने, कहते नेकी करते रहें दरिया में डालते रहें, एक दिन यही नेकियां किश्ती बनकर आपको निजात दे देंगी, यही नेकियां एक दिन रिवॉर्ड कर देती हैं आपको। लेकिन अगर काम अल्लाह की खातिर है, अगर दुनिया की खातिर है, एहसान दुनिया की खातिर है, जताने की खातिर है, कोई भी इबादी पहलू हो चाहे वो इज्तिमाही पहलू, अगर दुनिया की खातिर है तो दुनिया ने क्या दिया आज तक? कितने हमारे इज्तिमाही मसाइल हैं जो हम दुनिया की खातिर कर रहे हैं, खासतौर पर हमारी शादियां। हम कहें शादगी से कर ले शादगी, नहीं मौलाना साहब एक ही तो बेटा है, अब उसमें भी अगर धूम धड़क्का नहीं हुआ, ये नहीं हुआ तो लोग क्या बात करेंगे, और लोग क्या बात करेंगे, लोग सोचेंगे कि यहाँ हॉल में नहीं की, ये नहीं किया, ये कपड़े नहीं पहने, ऐसे मूवियाँ नहीं बनी, तो लोगों ने क्या करना है जाने मतलब, लोग तो दो घंटे के लिए आते हैं, और आप कर्जे लेकर सारे काम कर कर और गुनाह अलग कर रहे हैं, क्योंकि दुनिया के चले पैसे तो आप चलो उतार देंगे, लेकिन वो जो खुदा के गुनाह चढ़ गया उसको कौन उतारेगा, उसको कोई हिसाब नहीं कर रहा कि बाहिजाब हैं बेहिजाब हैं, कितनी हुरमत हो रही है। एक ऐसी चीज जिसे खुदा कह रहा है कि शुरू करो, मैं बरकत दूंगा फजल दूंगा, और उसकी इब्तदा गुनाहों से हो रही है, उसकी इब्तदा बेहिजाबी से हो रही है, क्यों दुनिया देखेगी? दुनिया तो अजाने मतलब ताली बजा के चली जाएगी, फिर आपकी जो ताली बजती रहेगी सारी जिंदगी उसका कौन है? आज तक जो मसाइल घरों के हुए हैं किसने आगे दुनिया वालों ने सॉल्व किए? दुनिया तो उल्टा और आग बढ़ती है, कोई नहीं आता जाने मोहतरम। तो जब आपकी तनाई खलवत मुश्किल में जब कोई नहीं आ रहा तो आप क्यों खुशियों में लोगों का ख्याल कर रहे हैं? आप अल्लाह को राजी करें, नाराज होती है दुनिया होती रहे, आपको कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, प्रैक्टिकल करें। अब हमने किया, दुनिया कर रही है प्रैक्टिकल, नाराज कर रहे हैं दुनिया क्यों नाराज होगी? दुनिया तो किसी हाल पे खुश नहीं है। मुल्ला नसीरुद्दीन का वाकया कि एक ही खच्चर खुद उस पे सवार, बेटा जवान साथ चल रहा है, लोगों ने बोला अजीब बाप है, जवान बेटा साथ चल रहा है, मुल्ला भाई बेटे को बैठा दिया खुद नीचे उतर आए, अब फिर चले आगे, अजीब जवान बेटा है बूढ़ा बाप साहब पैदल चल रहा है खुद, तो वो दोनों बैठ गए, कह लेंगे कितने दोनों जालिम हैं, जवान ओ ये खच्चर उस पर जुल्म कर रहे हैं, उन्होंने उतर दिया, उन्होंने बोला साथ चल रहे हैं, कितने अजीब इंसान हैं, सवारी होते हुए दोनों पैदल चल, उन्होंने गधे को उठा लिया सर पे खच्चर को, उन्होंने भाई खच्चर ने छलांग मारी और पानी के अंदर चला गया। बात है कि आप पब्लिक को तो राजी नहीं कर सकते, वो आज ये है आज वो है, आज अल्लाह को राजी करें, खुदा किस चीज से राजी है, मेरा रब मेरा किससे राजी है, हिसाब किताब उसके साथ है। मालिक यौमिद्दीन, पांच वक्त की नमाजों में जो सूरह हम पढ़ते हैं क्या, मालिक यौमिद्दीन, तुम्हारा मालिक वही है उस दिन का, वो मालिक राजी होना चाहिए। अब इंसान छोटी सी कंपनी में नौकरी करता है और उसमें पूरी कोशिश होती है उसका मालिक राजी रहे, उसका सेठ राजी रहे, कुछ भी हो सेठ को राजी रहे, चाहे रात को भी हो तो भी सेठ राजी हो, सुबह ऑफिस में भी सेठ राजी होना चाहिए, सेठ राजी रहे भाई। अब सेठ को राजी करने के लिए इंसान कितनी कोशिश करता है, लेकिन अल्लाह को राजी करने के लिए जो असल राज़िक है, जो असल रिस्क देता है, कोई थोड़ी दे सकता है, वो खुद एक वसीला है, लेकिन हम उसको जो असल हमारा मौला है वो कितना राजी है, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, वो इखलास खुलूस निकाल रहे हैं क्या? अंदर स्कैनिंग मशीन में जब वो फोकस्ड होगा तो क्या इसके अंदर कोई और मिलावट है? असल रमजान रोजा उस मिलावट को बाहर निकालने के लिए कि साफ करो, इसको बाहर निकालो किस तरीके से, और साफ रहो, ऐसे हो जाओ जैसे कुछ अंदर नहीं था, सिर्फ खुदा, बस यही प्रैक्टिसिंग है। पूरा साल में देखें
कोई और महीना, कोई और टाइम, कोई ऐसा लैब, कोई ऐसी इबादतें नहीं आती हैं कि जहां हम इतनी प्रैक्टिस कर सकें। एक दिन आएगा, दो दिन आएगा, एक शबे महराज की आई, कुछ 27 रजब की रात आई, कोई फलाना दिन आई, तो आप कहते हैं भाई एक आध दिन हो, लेकिन यहाँ कंटिन्यू है। दो दिन मिस हो गए, तीन दिन मिस हो गए, पांच दिन, चार दिन मिस हो गए, कंटिन्यू चल रहा है। 29-30 दिन है, कभी तो मैं प्रैक्टिसिंग पर आऊं। बहुत बड़े एक आलम दीन थे, इस्फहान के रहने वाले, उस वक्त काचार की शायद हुकूमत थी, उनको बुला लिया उन्होंने, जहाँ हुकूमत थी, इरफान नजरी के उस्ताद थे बहुत बड़े, 70-80 साल उम्र हो गई, मदरसे के अंदर कह रहे हैं बैठे हुए थे, हौस पानी का जो हौस होता है, शागिर्द भी बैठे हुए थे, अचानक से अपने आप को मारना शुरू कर दिया। तालिबिन दौड़ते हुए आए और कहा उस्ताद क्या कर रहे हैं? कहा मैं दीवाना हो गया हूँ। कहा आप दीवाने नहीं हैं, अगर आपको औलाद का है, इसका है, तो हम आपकी औलाद हैं। क्या आपने शादी नहीं कर सके या आपके अपने बच्चे नहीं हैं, तो हम आपकी औलाद हैं, आपको क्या हुआ? मैं कहने लगा नहीं, मैं ये बैठा हुआ ये सोच रहा था कि ये 70-80 साल की मेरी ज़िंदगी में मैंने देखा कि ना मुझे शोहरत की भूख, मुझे कोई शोहरत की ज़रूरत नहीं, ना मुझे दौलत, मेरे पास ना दौलत है, ना मुझे कोई दौलत का शौक इतना, ना मुझे औलाद, ना मुझे ये, ना, तो मैं देख रहा था कि कोई भी चीज़ दुनियावी नहीं है कि जिससे मुझे अट्रैक्शन हो, जो मेरे अंदर भाई जाए। सोचना चाहिए इंसान को कभी किसी किनारे पर बैठकर, कभी तन्हाई में, कि उसके अंदर कौन सी चीज़ की मोहब्बत पाई जाती है। तो कहते हैं अचानक से मुझे ख्याल आया कि मेरी कुछ किताबें ऐसी हैं कि जिनको अगर कोई हाथ लगा ले तो मुझे बुरा लगता है, तो मैंने अपने आप को मारना शुरू कर दिया कि 70-80 साल इबादतें कर कर के, दर्स पढ़ पढ़ पढ़ा के, अभी तक मुझे इन चंद किताबों से मोहब्बत है, तो मेरे से बड़ा तो दीवाना कोई नहीं है। अजीजाने मोहब्बत, यानी चीज़ अंदर कौन सी चीज़ है जहाँ सुई फंसी हुई है हमें नहीं पता। वो हर शख्स की अलग है, मैं किस चीज़ से अंदर, सारे काम मैं अच्छे कर रहा हूँ, लेकिन अचानक से कोई एक चीज़ आती है तो जो मुझे मुझे कहती है कि नहीं, यहाँ तो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। तो वो कॉम्प्रोमाइज़ दुनियावी है या दीनी है या उखरवी है, आखरत की तरफ है? यही इखलास है, इसको मैं हटाऊँ बाहर पे। अब मेरा तो मोबाइल खो जाए तो मुझे पता चल जाता है कि मैं दुनिया में कितनी मोहब्बत करता हूँ। अब खुद इंसान को अंदाज़ा हो जाता है, इंसान की कोई भी चीज़ दुनियावी आगे पीछे हो जाए, घर के अंदर अगर आपको कुछ ना मिल रहा हो, आप घर ऊपर नीचे उठा देते हैं, यहाँ तो रख के गया था, हमेशा समझाया है मैंने, पता नहीं मेरी चीज़ों को हाथ कौन लगाता है, मेरी सारी शख्सियत बाहर आ गई थोड़ी देर के अंदर, एक चीज़ नहीं मिल रही, चल रखी होती होगी कहीं ना कहीं, और मिल जाएगी, कहाँ जाएगी, कोई चीज़ जाती भी कहाँ है, लेकिन क्योंकि उस चीज़ से अट्रैक्शन है, उस गाड़ी से मोहब्बत है, उस पे स्क्रैच लग जाए तो रात को नींद नहीं आएगी मुझे, लेकिन वो जो अल्लाह ने पाक कर दिया था, उस पे जो मैंने स्क्रैचेस लगा दिए दुनिया के, क्या वो बेचैनी मुझे सोने देती है, या मैं मुतवज्जा ही नहीं हूँ उसकी तरफ? वो जो रूह सालिम मेरे बदन में डाली गई थी, उसको जो मैंने छलनी कर दिया तीरों से, गुनाहों के, क्या उसकी तरफ मुतवज्जा हूँ? मैं अपनी बात कर रहा हूँ, खुदा ना खास्ता आपको नहीं कहना। अज़ान मोहतरम, जब सफ़ेद दीवार हो तो धब्बा चाहे जितना छोटा ही क्यों ना हो नज़र आता है। कल्ब ऐसे ही है, अगर एक जगह हो तो कैफियत में तब्दीली आती है, लेकिन अगर मैं मुतवज्जा ना हूँ तो मैं गुजर जाता हूँ, और फिर वो धब्बे बढ़ना शुरू हो जाते हैं। वो धब्बे काले इतने बढ़ते हैं कि मेरा पूरा कल्ब स्याह हो जाता है, और ये ऐसा स्याह हो जाता है कि खुदा न खास्ता कि जिन कुफार के लिए परवरदिगार कुरान में कहता है कि हमने इनके कल्बों पे ताले मोहर लगा दिए, खुदा ना करे कि मैं उतना दुनिया में चला जाऊं कि फिर पलटने के लिए, यानी कहते हैं वो बहुत सारे लोग बुढ़ापे में तौबा कर लेंगे, अभी तो मौलाना एंजॉय करने दीजिए, थोड़ी तो जिंदगी है, किसको क्या पता कल भी आएगी कि नहीं आएगी, बुढ़ापे का किसको पता,
40 साल के बाद आप देखें अक्सर मस्जिदों में हमारे यहाँ बूढ़े बुजुर्ग हाथों में तस्बीहां दुआएं किताबें पढ़ रहे होते हैं, खुदा उनको सेहत दे, जिंदगी दे, सलामती दे, बहरहाल। लेकिन असल जवान का पलटना है। जवान अगर अपनी जवानी में खुदा की बारगाह में इबादत करे वो ज्यादा खुदा को पसंद है। लेकिन अगर मैं जवानी में यही करता, नहीं अभी तो जवानी है, अभी तो कर लें जो करना है, बाद में देखा जाएगा, बात किसको पता? यहां से उतर के अगली सांस आएगी नहीं आएगी किसी को नहीं पता, मौत का वक्त तो किसी को पता भी नहीं है क्या है, तो मैं क्यों इंतजार कर रहा हूँ? अजीजाने माह रमजान ये मौका दे रहा है, आप यकीन करें ये मौका फिर नहीं आएगा। ये जो चौथे इमाम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ये जो दुआएं हैं, आप थोड़ा टाइम निकालें और उसका तर्जुमा पढ़ें। ये जो दुआ है इमाम जब विदा की दुआ कर रहे हैं, रमजान से जब जुदा हो रहे, आप दुआ के जुमले देखें। इमाम ऐसे दुआ कर रहे हैं जैसे इमाम चाहते ही नहीं कि ये महीना खत्म, इमाम नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि वो इस महीने के उस मानवी मकामात को जानते हैं, हम नहीं जानते। हम तो 25-26 गुजरे, हम कहते हैं चांद कब निकलेगा, कब ईद आएगी, ओहो एक रोजा हुकूमत ने जबरदस्ती करा दिया। हमारे तो ये कैफियत है ना कि मतलब खत्म हो, थक गए हैं, हमारी तो ये कैफियत है। जबकि एक आलम बुजुर्गवार कहते हैं कि मैंने पूरे साल की हर रात को जागा, क्यों? ताकि मैं शब्बे कदर को तर्क कर सकूं, ताकि शब्बे कदर और आम रात के फर्क को महसूस कर सकूं। पूरे साल की रातों को मैं जाग कर इबादत करके देखा, और हम उस कशिश के साथ नहीं है। अज़ीज़ाने मोहतरम, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि मैं बहुत फलसफा समझाने नहीं आया आप लोगों को, या ये खुश गुफ्तगू मेरे से होती भी नहीं है वैसे भी, क्योंकि मुझे खुशका बिल्कुल पसंद नहीं है, दरी होनी चाहिए गुफ्तगू के अंदर, क्योंकि जहन जो है, क्योंकि मैं सोशोलॉजिस्ट हूँ, मैं जानता हूँ सोसाइटी को, सोसाइटी में एक आदमी का दिमाग कितनी देर मुतवज्जे हो सकता है गुफ्तगू की तरफ, और कितनी देर नसीहत बर्दाश्त कर सकता है, और कितनी देर जो है वो किसी एक पहलू बैठ सकता है। वरना थोड़ी देर यार बस कब ख़त्म होगा, घड़ी लोग देखते हैं सामने, अरे आप चुप, आधा घंटा रह गया है, अभी और सुनना है मौलाना को। तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं आपको बहुत भारी बातें, और बल तो मुझे आती भी नहीं सीधी सी बात है, वो आप किसी आलिम को बुलाएं अगर बहुत पढ़ी लिखी बात आपने सुननी है, मैं तो छोटा सा तालिब इल्म हूँ, तो मैं सादी सी बात करूँगा जो मुझे नज़र आ रही है, जो मुझे खुद भी महसूस करता हूँ, मैं वो ही करता हूँ। जिंदगी में जब हम कोई काम कर रहे होते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि ये काम क्यों कर रहे हैं। परवरदिगार ने हजरत मूसा नबी खुदा को कि क्या ए मूसा मुझे ये बताओ कि तुम मेरे लिए क्या करते हो। अब हजरत मूसा कलीमुल्लाह, अल्लाह का नबी, कि कुरान में मैक्सिमम हिस्सा हजरत मूसा के लिए है, हजरत मूसा का तस्करा है, वाकयात हैं सारे, आप मुतवज्जे हैं, कुरान की तिलावत भी कर रहे हैं माशाल्लाह। हजरत मूसा जो सब कुछ परवरदिगार के लिए, हजरत मूसा ने कहा कि परवरदिगार मैं तेरे लिए नमाज पढ़ता हूँ। अभी फिर मैंने एक जगह पढ़ा तो बॉयज साहब आ गए, हजरत मूसा नमाज कैसे पढ़ते थे? भाई हजरत मूसा से जाके पूछ लीजिए, अब मैं तो हजरत मूसा के दौर में नहीं था, हजरत मूसा कैसे नमाज पढ़ते थे? हर नबी अपनी ये नमाज इबादत करता था। नमाज सलात के मायनों में, दुआ के मायनों में, इबादत के मायनों में है। हम भी वो सवाल करते हैं जो पता नहीं कहाँ से आ रहा होता है माइंड में हमारे भी। हजरत मूसा ने कहा कि परवरदिगार मैं तेरी खातिर नमाज पढ़ता हूँ। तो परवरदिगार ने कहा मूसा नमाज तो तुम्हारी तुम्हारे अपने लिए है, नमाज तो दीन का रास्ता है, ये रास्ता है, ये शरीयत है, ये तुम अपने लिए पढ़ रहे हो, मेरे लिए नहीं है। और नमाज एहसान है मोहतरम, मैं वो पढ़ा, मैं 5 वक्त की नमाज पढ़, अल्लाह पे कोई एहसान नहीं है। आपको मजे की बात पता है कि नमाज पढ़ने का सवाब नहीं है। अभी आप बोलेंगे लो टेंशन अच्छी खाली, एक ही जन एक काम करते हैं बोलते उसका, नमाज वाजिब है, वाजिब चीज तो अदा करनी ही करनी है आपने। अगर वाजिब आपने अदा नहीं किया तो उसके तर्क पे अजाब है, सवाब नहीं है, क्योंकि वाजिब है, करना ही करना है। नमाज वाजिब है, नमाज दीन का रास्ता है। नमाज तो हमें पता चल रहा है, हम ही नमाज पढ़ते हैं मुसलमान, जैसे हमारे यहाँ फलानी इबादत करता है, फलाने मजहब का मानने वाला, नमाज ऐसी है।
नमाज मोमिन की महराज है। क्यों महराज है? क्योंकि नमाज एक ऐसी चीज है जब इंसान नमाज पढ़ाता है तो अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह सबसे बड़ा है। बाकी बहुत सारी चीजों को हराम कर देता है थोड़ी देर के लिए, हंसना बोलना खाना पीना तब छोड़ के तर्क करके अल्लाह के आगे। लेकिन यहाँ मैं अल्लाह अकबर करता हूँ, यहाँ सारी दुनिया पूरे दिन का डाटा अंदर ट्रांसफर शुरू होता है। नमाज के बाद यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, इसको मैसेज करना है, इसको रिप्लाई करना है। अभी आज के लिए मुसीबत सामने भी रहती है ना नमाज में, टुड़िंग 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 आना। अब मुझे उस अल्लाह से ज़्यादा इसकी परेशानी हो जाती है, पता नहीं इसको क्या काम था, जबकि दुनिया का कोई कारोबार नहीं रुकता जाने मोहतरम। अगर आप इसको थोड़ी देर साइलेंट करके साइड पे भी कर दें, कुछ नहीं होने वाला। नमाज ऐसी चीज़ है कि अगर इंसान टाइम पर अदा करे तो खुदा उसके लिए वक्त को वसत कर देता है। ये आप खुद प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं, और आपने किया भी होगा अपनी ज़िंदगी में कि अगर आप नमाज को अहमियत दें आपके बाकी काम खुद स्ट्रीमलाइन हो जाते हैं। नज़म है ही इसलिए कहा कि 5 वक्त मुनज़्ज़म के साथ नमाज पढ़ो। माह रमज़ान में तो माशाल्लाह बहुत कोशिश होती है, इंसान मुनज़्ज़म रहता भी है, और प्रैक्टिस इसलिए कि नमाज रमज़ान के बाद भी इंसान मुनज़्ज़म रहे। नमाज की कैफियत यही है, नमाज इंसान अपने परवरदिगार के आगे खाज़े और खाशे खड़ा हुआ है। लेकिन जैसे वैसे इंसान अपने जो है वो जिस कंपनी में जॉब करता है, अगर उसका डायरेक्टर आ गया, सीईओ आ गया, तो उसके सामने कैसे खड़ा होता है? टाई सही कर रहा है, शर्ट सही है, प्रेजेंटेशन जो बनाई हुई है सही है, क्यों? बॉस है, कितना टेंशन है। क्या आप वहाँ खड़े हुए या कैसी भी आप बड़ी कोई शख्सियत आपके सामने है, कोई भी आप किसी का बेहतर, आप उसके सामने मोबाइल पे बात करना पसंद नहीं करते कि एटीट्यूड या बिहेवियर अच्छा नहीं है कि सामने कोई शख्सियत खड़ी है मैं उससे बात करूँ, मैं मोबाइल पे लूँ। आप बोले यार अजीब आदमी, ध्यान ही नहीं दे रहा, हम बात कर रहे हैं और ये ध्यान ही नहीं दे रहा। कोई इमरजेंसी अलग बात है, लेकिन तो आप अपने बॉस के आगे ऐसा नहीं करते कि आप बॉस सामने खड़ा हुआ है तो आप उसके सामने कहते हैं मैं एक मिनट जरा वो मेरे दोस्त का मैसेज आया मैं ये फॉरवर्ड कर लूँ, मैं कर नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि थोड़ी देर के लिए आपको टेंशन रहना है। और जो मालिक यौमिद्दीन है, इन्नल्लाह अला कुल्ले शयइन कदीर है, जिसके कब्जे में हमारी जाने हैं, जिसके कब्जे में हमारा सब कुछ है, उसके आगे जब मैं खड़ा हुआ हूँ तो क्या ये प्रैक्टिस कर रहा हूँ कि इस वक्त मैं अपनी सोचों को थोड़ा साइड पे करूँ? सोचें आएंगी। उलमा कहते हैं कि जब आप नमाज में आते हैं सोचें आती हैं, यू कैन नॉट स्टॉप, वो कहते हैं, बट यू कैन डाइवर्ट, आप चेंज कर सकते हैं उन सोचों को, यानी उनको कहीं और लेके जा सकते हैं, कोई अच्छी चीज सोच के, खाना काबा सोच के, हरम सोच के। इसलिए कहते हैं कि जब नमाज से पहले दरमियान में जो टाइम है दो नमाजों के, अगर आपने कोई अच्छी बात कही है, कोई अच्छी चीज देखी है, उसके असरात आपकी नमाज पर है। और वैसे जिंदगी गुजर रही है, सब बातें हैं, सुन रहे हैं, बोल रहे हैं, और फिर अल्लाह अकबर करेंगे तो नमाज वैसी ही है। नमाज में सोच का परिंदा परवाज करता है, आपको उसे वापस लाना है, फिर जाएगा, फिर वापस लाना है, फिर जाएगा। इसलिए कहते हैं कि जो नमाज में हम तिलावत करते हैं उसके मफहूम हमें पता होने चाहिए, उसका तर्जुमा हमें आना चाहिए, ताकि हम पता हो कि मैं बोल क्या रहा हूं। और इश्क और मोहब्बत के साथ आयतुल्लाह उज़्मा बहजत रिजवानुल्लाह ताला लेके आपकी सलावत उनके दर्जात में इजाफा फरमाए। बहुत सारे हमारे दोस्त कहते हैं आप इतने बड़े बड़े उलमा की बातें करते हैं, भाई हम कहाँ जाएं? तो मैं उलमा की बजाय मैं सुपरमैन की बातें करूं या बेन 10 की बातें करूं या मतलब मैं किसकी न्यूटन का फलसफा सुनाऊं, भाई उलमा ही की बात करूंगा। और ऐसे उलमा की बात भी नहीं कर रहा जो आप बोले 500 साल पहले थे, 100 साल पहले, कि कम अज कम हम इन जैसे हो सकते हैं। हमारे खुद उस्ताद आगा तहरीरी हफ़ज़ुल्लाह ने फरमाया, आयतुल्लाह बहजत जब का इंतकाल हुआ आज तकरीबन 8-9 साल पहले, तो कहने लगे दरवाज़ा बंद नहीं हुआ है इस मकाम पे पहुंचने का, दरवाज़ा खुला हुआ है, तुम मेहनत करो, वो कहते हैं। तो हम मेहनत करें जा रहे। आयतुल्लाह उस्मान बहजत फरमाते थे कि जिस शख्स से गुनाह नहीं छुटता वो मेरे पीछे आके नमाज पढ़े, बहुत बड़ी बात है। यानी आदमी से गुनाह तर्क नहीं हो रहा, वो कह रहे मेरे पीछे आके जमात पढ़ा करो। क्यों? क्योंकि खुद आयतुल्लाह बहजत की नमाज उस परवास पर थी कि अगर आप YouTube पे सर्च करें तो आपको उनकी नमाज के क्लिप मिल जाएंगे। दुआए कुनूत के अंदर सजदों में उनका गिरिया है,
किया है खुद मैंने, उनके पीछे जितनी तौफीक हो सकी, बहुत तो नहीं हो सकी मगर जितनी तौफीक हो सकती थी, आप यकीन करें जब वो सजदे में चीख कर जो जिक्र कहते थे, दिल खिंच जाता था कि मेरी नमाज कहाँ और ये नमाज है कहाँ। अब जब बिल्कुल भी अब इंसान बोले कि ये नहीं देखना नहीं करना, तो फिर तो बहुत रिलैक्स हुए। मैं 100 देखूंगा तो 10-20 पे जाऊंगा ना, तो हमारा तो हमारी तो रफ्तारें यही है कि 100 सुनाओ तो ये 10 पे हिलेगी कौन, लेकिन अगर 10 सुनाओ तो फिर तो माइनस में वैसी जा रही। तो हम कम से कम इनको अपने लिए रोल मॉडल बनाए इन शख्सियतों को। एक शख्स यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, जवान था, गलत कामों में इन्वॉल्व था, नशे करता था, लेकिन बस यूनिवर्सिटी की जमकरान मस्जिद जा रही थी जो इमाम जमाना के नाम से मशहूर है। अच्छा वो बड़े मिसकॉन्सेप्ट है ना, बहुत सारे लोग ज्यारत पे आते हैं कहते हैं यहाँ इमाम जमाना नमाज पढ़ाते हैं क्या, कहते नहीं भाई इमाम जमाना कहाँ नमाज पढ़ाते हैं, मस्जिद इमाम के नाम से मशहूर है कि मतलब मस्जिद तो अल्लाह का घर है और अल्लाह के घर से बेहतरीन जगह कोई भी नहीं है, और अगर वो मस्जिद अल्लाह की हुज्जत यानी आखिरी इमाम से मशहूर हो तो और क्या बेहतरीन इससे बात है कि आप अल्लाह की खातिर जाते हैं और वक्त वक्त इमाम को याद करते हैं। तो वो यूनिवर्सिटी में अपनी बस में बैठ के आ गया, तो वहां से पूरा यूनिवर्सिटी का ग्रो उठ के आगा बहजत की खिदमत में गया। अब ये सर झुकाए, अब ये देख रहा है कि आगा बहजत इसकी तरफ देख ही नहीं रहे। आप किसी बड़ी शख्सियत के पास जाएं और आपकी तरफ तवज्जो न करें तो आप बोलेंगे भाई क्या वजह है, तो इसके अपने अंदर जमीर ने कहा कि तुम्हारी तरफ देखें भी क्यों, तुम्हारे अपने अमाल कौन से अच्छे हैं, ये ख्याल आना था, ये अंदर से टूट गया। गया इसने वापस जाकर अपने सारे गलत काम छोड़ दिए, सब बुरे काम छोड़ दिए। अगले हफ्ते फिर ये अपनी यूनिवर्सिटी के साथ तैयार हो गया, फिर गया, फिर आगा बहजत की खिदमत में पहुंचा, अभी सर झुकाए पशेमान खड़ा हुआ है तो बराबर वाले ने इशारा किया कि आगा तुमसे कुछ कह रहे हैं। तो इसने जब सुना तो आगा कहने लगे कि तुमने पूरे हफ्ते वक्त के इमाम के दिल को खुश किया। एक जवान जब गुनाह को तर्क करते वक्त का इमाम खुश होता है। बस जाने को तो हजरत मूसा ने कहा परवरदिगार मैं तेरी खातिर नमाज पढ़ता हूँ, और अल्लाह ने कहा नमाज तो मूसा तुम्हारी अपने लिए है। कहा परवरदिगार मैं आपकी खातिर रोजे रखता हूँ, कहा मूसा रोजे तो जहन्नुम की आतिश का सपैर है, शील्ड है, जर्रा है, यानी डिफेंड करने वाली चीज है। रोजा जो हम रख रहे हैं ये जहन्नुम में आतिश से निजात देता है। जहन्नुम हो अभी यहाँ हमें समझ में नहीं आती सारी बातें कि हमने जहन्नुम की आग देखी नहीं कभी, अल्लाह ना करे देखें कभी, रोजा रख लेने से बेहतर है देखने का मौका ही ना मिले। तो क्यों? क्योंकि जो रोजा रख रहे हैं वो जहन्नुम की आतिश को रोक रहा है हमारे ऊपर। एक रोजा इतना पावरफुल है कि उस आलम के अंदर उस आतिश को रोक देगा, उसको सोने की कोशिश करें। परवरदिगार ने कहा मूसा रोजा तो जहन्नुम की आतिश से निजात है। कहा परवरदिगार मैं तेरी खातिर सदके देता हूँ। कहा सदका जो देता है कयामत में उसके सरों के ऊपर वो सदका साये की तरह होगा। जो इंसान दुनिया में सदके देता है खुदा की खातिर किसी गरीब को किसी फकीर को, सदकात वाजिब भी हैं मुस्तहब भी हैं। और जो बहुत सारे लोग परेशान होते हैं कि हमारी रोजी रोटी और ये रिस्क में तंगी है और ये है, तो रसूल खुदा की खिदमत में एक शख्स आया, कहा या रसूल अल्लाह मेरा रिस्क बड़ा तंग हो गया है। तो रसूल खुदा ने फरमाया कि सदका दो। शख्स ने सोचा पहले पैसे नहीं है, फिर रसूल खुदा कह रहे हैं सदका दो। हाँ सदका देकर रिस्क को खोलो, खुदा का निजाम है, चाहे कुछ पैसे ही क्यों ना हो डेली आदमी दे निकाले। जाने मोहतरम जब ये हाथ खुला रहेगा तो उधर से भी सब खुला रहेगा, यहां बंद हो जाता है उधर भी बंद हो जाता है। सदका दे और रिस्क के लिए बहरहाल ब्रैकेट के अंदर, क्योंकि लोग बहुत सारे आजकल परेशान रहते हैं, रिस्क जो है उसकी वजूहात है। अगर तंग हो रहा है कुछ गुनाह ऐसे हैं जो रिस्क को तंग कर देते हैं। पहने तुलुवेन बहरहाल कि इंसान सोता रहे, रिस्क में तंगी का बायस है। और अगर आप रिस्क खुलाना चाहते हैं तो रिवायात की रोशनी में इंसान फजर की नमाज के बाद 100 दफ़ा अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह की तस्बीह पढ़े।
और अगर बेहतरीन जो उलमा बयान करते हैं कि जो सहर का वक्त है यानी फजर से पहले, उस वक्त अगर इस्तग़फार की जज्बी पड़े तो वो रिस्क को खोल देते हैं। तो आजकल तो हमें ये मौका आम दिनों में तो शायद नहीं मिले, सहर पर हम बेदार हों, लेकिन अभी खाने के लिए तो बेदार हैं ही आजकल, तो एक आदमी तस्बीह पढ़ लिया करें, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। देखें, दीन आपकी दुनिया के लिए भी परेशान है और आपकी आखिरत के लिए भी। ये दीन ऐसा नहीं है कि दुनिया तुम्हारी जैसी भी गुजरे गुजरे गुजरे, नहीं, हाल भी अच्छा हो, जाहिर भी अच्छा हो और आखिरत उससे ज्यादा अच्छी होनी चाहिए। तो हज़रत मूसा ने कहा, परवरदिगार मैं तेरा जिक्र करता हूँ। तो परवरदिगार ने कहा, जिक्रुन नूरुन, जिक्र तो नूर है। और कयामत में जहां पर अंधेरा होगा, कयामत वाले दिन सूरज तो नहीं होगा, ये वाला जो हमें नजर आता है ये तो नहीं होगा सूरज, रोशनी तो होगी नहीं, तो वहां अंधेरा होगा। उस अंधेरे में वो जो जिक्र है अल्लाह का वो नूर बन जाएगा। रिवायत है जाने मोहतरम, ये अहले बैत का डर ना हो तो बेदर हैं हम लोग। रसूल खुदा घर में हाजिर हुए तो देखा हजरत सैयदा बहुत परेशान नजर आ रही है। कहा, बेटी ये निगरानी कैसी है? कहा, बाबा मुझे कयामत का मंजर जो है वो परेशान कर रहा है। कहा, कैसी? कहा, उस दिन लोग उरियां होंगे, यानी क्या वो उनको अपनी परेशानी थी? कहा, हमारी परेशानी थी। तो वहां से हजरत जिब्राइल नाजिल हुए और कहा रसूल खुदा को, फातिमा को कह दीजिए कि कयामत वाले दिन हम उनके शियों को नूर के एक गिर्द में उनको सफर करवाएंगे। जाने हो तो ये यहां बातें हमें फेरी टेल या खुदा ना खास्ता वो लगती हैं, ये हकीकत है। ये जो हम अहले बैत को मानते हैं, ये उस जगह, इस दुनिया के अंदर भी हम जब फंसते हैं हमें पता चल जाता है अहले बैत कहाँ है, लेकिन उस जगह जहां कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा वहां अहले बैत का मानने वाला तेजी से उन मनाजिल को तय करेगा। नूर के होले के अंदर बीबी के मानने वालों को रास्ते तय कराए जाएंगे। इसीलिए तो कहा जाता है कि इस दर से जुड़ के रहे, तबस्सुल करते रहे, घरों में इनके नामों को जिंदा रखें, अपनी औलाद को इनके नामों पर रखें, अपनी चीजों को इनके नामों पर रखें। यही वो दर है जो मैं बचाएगा। शेख अब्बास कुमी का वाकया है, कज़वीन के दो तालिब इल्म थे मशहद मुकद्दस में, काफी साल पहले की बात है कि जब इतनी रोशनियां लाइटें नहीं होती थी, सड़क किनारों पर वो कंदील तेल के साथ जलाए जाते थे जो रात के एक पहर तक खामोश जाते थे और फिर अंधेरा होता था। तो वो दो तालिबे इल्म कहते हैं कि हमने ये तय किया हुआ था कि हम फजर की नमाज मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम में पढ़ेंगे। तो रोज जाते थे, कहते जो 10 मिनट का रास्ता था वो आधे घंटे में तय होता था क्योंकि कुछ नजर नहीं आता था, इतना अंधेरा होता था। कहते एक दिन हम जा रहे थे तो हमने देखा कोई दूर से शख्स आ रहा है, कभी वो रोशन होता है कभी वो बुझ जाता है, यानी रोशनी आती है, उस अंधेरे में जहां बराबर वाला नजर नहीं आ रहा था वहां एक शख्स नजर आ रहा है। करे जैसे करीब से गुजरा तो वो शख्स कोई और नहीं था, वो शेख अब्बास कुमी थे जो साहिबे मफाती हैं। कहते हैं कि जब वो सुभान अल्लाह कहते थे तो उनके दहाने मुबारक से नूर निकलता था, यानी इस दुनिया में वो आखरत का नूर अलग, इस दुनिया में खुदा उस मकाम पर पहुंचा देता है कि वजूद से नूर खारिज होता है। तभी तो आप देखें हर के घर के अंदर आज मफातुल जना मौजूद है, कुछ नहीं तो आपके मोबाइल में एप्लीकेशन मौजूद है। कितना बड़ा इखलास है शेख अब्बास कुल्ली का, इस मकाम पर पहुंचा, वापस मैं आऊंगा वही खुलूस पर कि इखलास देखना है तो उलमा की सीरत से देखें। शेख अब्बास कुमी के वालिद कहते हैं कि मजलिस मेंबर सुन के वापस आए और कहा बेटे को कि वो शख्स जो मेंबर पर मजलिस पढ़ रहा था, क्या जबरदस्त उसने बयान किया, काश बेटा आप भी इस तरह करते। तो वो जिस किताब से पढ़ रहा था वो शेख अब्बास कुमी की किताब थी, लेकिन शेख अब्बास ने ये नहीं कहा अपने वालिद को, हम होते तो हम कहते
वालिद मोहतरम कैसी बातें कर रहे हैं, हमारी तो किताब से वो मजलिस पढ़ रहा। उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा बाबा मेरे हक में दुआ कीजिए, इखलास सिर्फ अल्लाह, अल्लाह कहाँ है। हसन मोहतरम, जब हजरत मूसा ने कहा ना कि नमाज रोज़ा सदका जिक्र तेरे लिए करता हूँ, तो खुदा ने सबका रीज़न पेश कर दिया कि ये सब इस काम के लिए है, मेरे लिए क्या है। बस मैं इसी आखिरी पर इख्तिताम करता हूँ, तो हजरत मूसा ने खुद पूछ लिया, ऐ परवरदिगार तू खुद ही बता दे तेरे लिए मैं क्या करूँ। कहा मूसा कभी तुमने मेरी खातिर किसी से मोहब्बत की है मेरे खातिर, और मेरी खातिर तुमने दुश्मनी की है किसी से? बस यानी अगर किसी से मोहब्बत करो तो मेरी खातिर करो, और अगर किसी से दुश्मनी करो मेरी खातिर करो। वो खुदा का दुश्मन है, खुदा के दीन का दुश्मन है, खुदा का बंदा है, मोमिन है। मोमिन की इज्जत खाना खावा की इज्जत से ज्यादा है। हम अपने मोमिनों की कितनी धज्जियां उड़ा देते हैं नामों से। खुदा की खातिर मोहब्बत करें, अल्लाह ने मखलूक से प्यार करें, हुस्ने जन रखें, लोगों के बारे में गलत ना सोचे। इंसान माहे रमजान यही तो दिखा रहा है कि देखो चुप गुजर जाओ, खामोश रहो, अल्लाह की खातिर, खुदा की खातिर। आप खुदा की खातिर यकीन करें करें, मेरा अपना प्रैक्टिकल तजुर्बा है, आप खुदा की खातिर, खुदा के दीन की खातिर सब करें, खुदा खुद आपके लिए सारी चीजों को बेहतर कर दे। अपनी औलाद से भी मोहब्बत करें खुदा की खातिर। हमारी माएँ बहनें जो किचन में काम कर रही हैं, माह रमजान है वैसे भी जहमत करती हैं, लेकिन सिर्फ ये सोचें कि खुदा की खातिर कर रही है, आप यकीन करें उनका खड़ा होना इबादत हो जाए, सब कुछ इबादत हो जाएगा। और सी खुदा की खातिर तो मेरा मौला करबला में आया। कोई अपनी जाहिरी दौलत या हकूमत या नाम नहीं चाहिए था इमाम को, सिर्फ खुदा चाहिए। रजन बे कजाई, परवरदिगार ने भी तो सूरह फजर की आयतों का नुज़ूल में सदाएं करबला में बुलंद हो गई, या युतुल नफ्सुल मुतमईना, ऐ इत्मीनान पाने वाले मैं तुझसे राजी, तू मुझसे राजी। अजीब मकाम है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, किश्ती निजात है हुसैन, सारे अहले बैत निजात की किश्ती है, अगर इमाम हुसैन की किश्ती एक तो तेज है और एक वसी बहुत है। अंबिया आइमा किसी भी जगह के लिए रिवायतें इतनी मुतवातिर नहीं है कि जिस के मकाम पर, मरकत पर, हरम पर इतने लोग आते हों। जाहिरी लोग नहीं, अरवाह अंबिया की रूहें आती हैं, आइमा की रूहें आती हैं। और यही तो कमाल है कि हर मकाम पे, हर अयाम पे ज़ियारत इमाम हुसैन है। किसी और इमाम की ज़ियारत इतनी ज़्यादा नहीं है। आप मेराज का दिन पढ़ें तो ज़ियारत इमाम हुसैन, शबे कदर में है तो ज़ियारत इमाम हुसैन। क्या राज है नहीं पता, खुदा को इमाम हुसैन से कितनी मोहब्बत है नहीं पता। यही तो वजह है कि जिसने करबला में इमाम हुसैन की ज़ियारत की, उसने अर्श पे परवरदिगार की ज़ियारत की। ये मकाम कैसे मिल गया जाने मोहतर, इस मकाम पर पहुंचा दिया कि मेरे गुनाहों को पाक करने के लिए, मेरे जैसे गुनाहगार को, मैं दुनिया में जितने भी गलतियां अलतियां हों, लेकिन अगर मुझे मौला ने बुला लिया तो मेरे आंखों में आंसू आ जाता है। और यही दर्स और यही मजलिस, यही मातम, यही आजादारी मेरे लिए बख्शिश का बायस बन जाती है। यही अगर ना हो मेरे पास तो मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। वो एक शख्स जो कारवानों को लूटा करता था, कारवान गुजरते थे रास्ते में उनको लूटा करता था, बैठा हुआ इंतजार में देखा कारवान आ रहा है, आंख लग गई, सो गया, सोकर ख्वाब में क्या देखता है,
के रोजे कयामत है जहन्नुम की तरफ धकेल के लेके जा रहे हैं, धकेल के अचानक से पीछे सदा आई इसको छोड़ दो, इसे जन्नत में जाने दो। इसको जन्नत में, इसने कौन सा ऐसा काम किया है? कहा इसके सर के ऊपर जाहिर इमाम हुसैन की खाप पड़ गई है, ये जहन्नुम में नहीं जाएगा। यानी जिसके जाहिर के कदमों की खाक किसी शख्स को जहन्नुम से रोक दे, तो जिस जिनके अपने बदन करबला की खाक में गलतीदा हुए हो वो किस मकाम पर होंगे? आप वो मकाम देखें, उन शहदा का दर्जा देखें कि वो किस मकाम पर आए। बस मैं एक बच्चे का जिक्र कर रहे थे, आप सिलतमा से दुआ, एक बच्चा आया इमाम हुसैन के पास रोजे करबला में, क्योंकि पीर का दिन है और पीर का दिन ज्यारत है इमाम हुसैन और इमाम हसन की ज्यारत है। इमाम हसन के लख्ते जिगर का चंद जुमरे और तमाशे दुआ, 13 साल का बच्चा है, अपने चचा के पास आया और कहा चचा मुझे भी जाने दीजिए। चचा नहीं जाने दे रहे, बार बार आ रहा है, बार बार जा रहा है, चचा नहीं जाने दे रहे। वाकया तो लानी है, मैं तरीज़ को दो। जब ये वापस खेमे में गया, उदास सा बैठा, तो माँ ने पूछा बेटा क्या? वो कहा चचा इजाजत नहीं दे रहे हैं। तो याद आया कि एक तावीज सा था जो इमाम हसन ने दिया था, जब उसको खोला, कहा कि जब कभी मुश्किल में फंसो तो उसको खोल लेना। देखा तो इमाम हसन का खत था अपने बेटे के नाम। कहा बेटा जब तुम देखो कि तुम्हारे चचा एक ऐसी जगह फंस जाए जहाँ दुश्मन घेर ले, तो वहां पर ये खत जाकर दे देना और अपने चचा की नुसरत करना। अब जब ये खत सुनना था, जैसे कासिम के दिल पर चेहरे पर एक रौनक आ गई, एक खुशी आ गई, एक ऐसा मसरूर हो गया, सलाम हो इन बच्चों पर भी जो शहादत के लिए इस तरह तड़पते थे। वो मशहूर जुमले तो आपने शबे आशूरा सुने होंगे ना, कि जब पूछा गया हाँ कासिम ये बताओ मौत तुम्हारे लिए क्या है, तो हजरत कासिम के जुमले, कहा चचा मौत मेरे लिए शहद से भी ज्यादा मीठी है। अल्लाह अकबर, किस मकाम पर ये हस्तियां थी। गए अपने चचा के पास, जब पहनाया तो मकातिल में बयान होता है कि दोनों चचा भतीजे गले लगकर इतना रोए, इतना गिरिया किया कि गश खा कर गिर गए। आजादारण मोहतरम, फिर हजरत कासिम ने इजाजत ली। एक अजीब बनी हाशिम का ये चांद है कि जो सवार हो रहा है, बदन इतना नाजुक है कि जरा भी नहीं आ रही है, बगैर जरा के ये जवान लड़ने जा रहा है। बनी हाशिम का खून था, कहते हैं चलते चलते जूतों का बंद खुला, बनी हाशिम के खून को गवारा नहीं था। जैसे ही झुका, उसके बाद किसी ने गुर्दुस मारा, किसी ने नेजे मारे, किसी ने तलवार मारे। अरे ये हसन का लाल इस तरह जमीन पर आकर गिरा, जब मेरा मौला पहुंचने लगा है तो एकदम भगदड़ और कोहराम मच गया, और दुश्मन की फौजों के घोड़ों की टापों ने कासिम के बदन को पामाल कर दिया। एक अजीब कैफियत है, ये वो वाहिद बदन है कि जो दो दफा पामाल हुआ, एक दफा अब हुआ, एक दफा रोजे आशूरा के जब सारे शहीद हो गए, तो दुश्मन ने घोड़ों की नालों को तेज किया और फिर घोड़ों को दड़ाए लगा। खेमों में आवाज आई कि ये कैसी तैयारी है। कहा दुश्मन प्रयासों को पामाल करने के लिए तैयार है। वहां बाज लिखते हैं कि मेरी बीवी ने कहा कि आहिस्ता सुनो, कहीं कासिम की मां ना सुन ले। अरे वो बदन जो एक दफा पामाल हुआ, अब दोबारा पामाल होने जा रहा है। परवरदिगार इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील अता फरमा, हमें उनके नासरों उनके मददगारों में शुमार फरमा, जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो बेरोज़गार हैं परवरदिगार उन्हें रिज़्क़ के हलाल अता फरमा, जो बरसर रोज़गार हैं उनके रिज़्क़ में तरक्की और खुशहादगी अता फरमा। बहुत सारे लोग मरीज़ हैं, कैंसर के मरीज़ हैं, बहुत लोग कुछ कोमा में हैं, परवरदिगार जो भी लोग मरीज़ हैं हमारे दोस्त अज़र भाई उनके वालिद भी हॉस्पिटल में, जो भी आपके मरीज़ जितने भी आपके जानने वाले हैं परवरदिगार, बीमार करबला के सदके शिफाए कामिल और आजिल अता फरमा। परवरदिगार मुसलमान जहाँ जहाँ भी हैं उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा, जहाँ भी मातम अज़ादारी दर्स मजलिस हो रही है परवरदिगार उन सब जगहों की शियान हैदर करार की हिफाजत फरमा, और जो भी अपना काम हिस्सा इन कामों में डाल रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं,
अपनी तरफ से फर्श अज़ा का इंतज़ाम कर रहे हैं, जो भी ज़हमत कर रहे हैं परवरदिगार उन सब की तौफीकात में इजाफा फरमा। परवरदिगार जहाँ भी मुसलमान अपनी कामयाबी की जंग लड़ रहे हैं उन्हें कामयाबी अता फरमा। इस्लाम के दुश्मन अगर हिदायत के काबिल हैं तो उन्हें हिदायत नसीब कर, और अगर हिदायत के काबिल नहीं तो उन्हें क्या फ़र्क किरदार तक पहुँचा। परवरदिगार हमें कोई गम न दे सिवाए गम हुसैन के। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना ज़ियारत हुसैन फ़िल दुनिया व शफ़ातो फ़िल आख़िरा। सलावात पे मोहम्मद। Allah.